जंगल पृथ्वीर श्वासनली विलुप्ति पथरे प्रस्तुतकर्ता गोल्डन सार्थक टीवी विशेष संवाददाता आदित्य रंजन। नमस्कार, आपण देखुचंती गोल्डन सार्थक टीवी जोठी आमे आनिचो सूचनार सत्य और सजग आवाज। आजिर एही विशेष अध्याय रे आमे आलोचना करिबाकू जाउचू एमिति एक जंगल विषय रे जहाकू विश्व डाके पृथ्वीर फुसफुस अमेजन जंगल। किंतु एही जंगल आज विपदरे अछि। एही निमते पृथ्वी जनसाधारण चिंतित। वर्तमान और भविष्यत उपरे एहार प्रभाव गभीर अतुट रही। अमेजन जंगल होउछि पृथ्वीर सबुठु बृहत और घन जंगल। यह 9टी दक्षिण अमेरिकीय देश मध्य विस्तृत, खास करी ब्राजिल, पेरू, कोलंबिया, वेनेजुएला, इक्वाडोर, बोलिविया, गुयाना, सुरिनाम और फ्रेंच गुयाना एही 9टी देश को लगी एही अमेजन जंगल टी परिव्याप्त। एठारे प्रतिवर्ष 2.100 मिलीमीटर अधिक वर्षा हुए। केतेक स्थान रे जंगलर घनत्व अधिक थिबारु एठी सूर्यंकर आलोक माटी को पहुंची पारे नहीं। एही अंचल प्राय 55 लाख वर्ग किलोमीटर, जहां भारत देश ठारू मध्य बड़। आपण माने देखुचंती विचित्र ब्रह्मांड। आज आमे आपण को नै जीवु पृथ्वीर सबुठारू रहस्यमय, सबुठारू घन और सबुठारू विशाल वर्षावन अमेजन जंगलर अद्भुत दुनिया को। यह केवल एक जंगल नुहे, बरं यह पृथ्वीर फुसफुस, प्रकृतिर परीक्षाशाला और प्राचीन प्राणी पक्षींकर जीवंत संग्रहालय। एठारे प्रत्येक पत्र, प्रत्येक गछ, प्रत्येक प्राणी मध्यरे गोटे नुआ कहानी, गोटे नुआ रहस्य लुचि रही थाए। आसंतु से विषय सविशेष भाव में आलोचना करिबा। पशु पक्षींकर अद्भुत जगत। एठारे प्राय 430 स्तनधारी, 1300 पक्षी, 3000 रु अधिक माछ प्रजाति, 378टी उभयचर, 400 रु अधिक सरीसृप बास करती। केतेक विशेष अद्भुत प्रजाति यह केवल एही जंगल रे ही मिलती। हार्पी ईगल विश्वर सबुठारु शक्तिशाली पक्षी, जहां बानर मानकु मध्य शिकार करिथांती। पिंक रिवर डॉल्फिन अमेजन जंगल रे बहुतिबा नदी रे दुर्लभ गोलापी डॉल्फिन देखिबाकू मिलती। स्लोथ सबुठारु आलसी स्तनधारी, जहां जीवन रे अधिकांश समय गछरे रही बसवास करती। जागुआर अमेजन जंगल रे सबुठारु बड़ शिकारी, जहां पानी रे बसी शिकार करिथांती। ग्लास फ्रॉग एक प्रजातिर बेंग, जहार चर्म पारदर्शी, जहा द्वारा ताहार भितरे अंक गुड़िक भी देखा जाई थाए। अमेजन जंगल रे दुर्लभ प्रजातीय औषधीय वृक्ष रहिछि। आसंतु से संबंध रे जानिबा। अमेजन जंगल रे प्राय 3 लाख रु अधिक उद्भिद प्रजाति रहिछि। एठारे वनस्पति गुड़िक सुंदर हेबा सहित औषधीय गुण संपन्न। तन्मध्यरु आसंतु केतोटी वृक्ष संबंध रे जानिबा। कुइरा रे एक उद्भिद, जहार विष पूर्वरु तीर रे व्यवहार हेउथिला, तत् सहित चिकित्सा पद्धति रे मध्य व्यवहार हुए। सिनकोना गछ, जहाकू क्विनिन मिले, जहा मलेरिया पाई औषधीय रूपे व्यवहार हुए। विक्टोरिया अमेजनिका विश्वर सबुठारु बड़ जलकुंभ, जहार पत्र एते बड़ जे एक छोट पिला बसी पारिबो। अमेजन केवल सुंदरता भरपूर जंगल नुहे, यह भयंकर और खतरनाक प्राणी मानकर बासस्थान मध्य। तन्मध्यरु केतोटी भयंकर और रोचक प्राणी संबंध रे आसंतु जानिबा, जहा केवल अमेजन जंगल रे देखिबाकू मिलिथाए। आनाकोंडा विश्वर सबुठारु बड़ साप, जहा पूरा हरिण को भी गिली पारे। पिराना पानी रे रहुतिबा एक माछ, जहार दांत केवल किछि सेकेंड रे कोनोसी प्राणी को फाड़ी मारी पारे। बुलेट एंड एही पिपुड़ी कामुड़िले गुली लागिथिबा परी मनुष्य को पीड़ा होइथाए। डार्क फ्रॉग विभिन्न रंगर सुंदर बेंग एही जंगल रे देखिबाकू मिलंती, किंतु
अत्यंत विषाक्त अटंती। आमाजन जंगल रे थिबा अदृश्य रहस्य और जनजाति संबंध रे आसंतु एबे जानिबा। आमाजन जंगल रे अद्भुत रहस्य रहिछि। तन्मध्यरु एठारे रहिथिबा प्राकृतिक जनजाति माने जो माने आज पर्यंत भी आधुनिक थारू निजकु दूर रे रखिछंती। केतेक जनजाति एपर्यंत बाहर विश्व सहित संपर्क करि नाहंती। सेमाने पत्र फूल फल औषधीय उद्भिद और जंगल संपद उपरे निर्भर करी बसवास करती। आमाजन जंगलर परिवेश वर्तमान संकटापन्न। एक समय रे आमाजन जंगलरू प्राय 20% ऑक्सीजन उत्पादन हेउथिला। एबे जंगल संकटापन्न। जलवायुर परिवर्तन, अग्निकांड एवं कलकारखाना स्थापन निमंते गमनागमन सुविधा जनबसति निमंते वर्तमान जंगल को कटा जाउछि। जहा फल आगामी भविष्य रे वैज्ञानिक माने सतर्क करिसंती जदि एभली भावरे चलिबो आगामी 100 वर्ष मध्यरे आमाजन जंगलर प्राय 50% अंश नष्ट होई जिवो। आमाजन केवल एक भौगोलिक अंचल नुही, यह पृथ्वीर एक आत्मा। एठारे प्रत्येक शाखा, प्रत्येक प्राणी, प्रत्येक कणिका आमको प्रकृतिर अनोखा शक्ति प्रदान करे। विविधता और समतार पाठ पढ़ाए। यह आम पाई गोटे चेतावनी मध्य। जदि आमे प्रकृति को सम्मान न देबा तेबे आसंता पीढ़ी केवल आमाजन जंगलर कहानी और पट्टचित्र देखिबो। तेणु आसंतु आमे आमाजन जंगल को बंचाइबा, एही संकल्प आमे करिबा एवं वृक्ष को रोपण करिबा, प्रकृति को भल पाइबा, जीवन को भल पाइबा भली आमे आम प्रकृति को भल पाइबा। आज एतिकी पुणी आगामी अध्याय रे विचित्र ब्रह्मांडर एक विचित्र रहस्य को नहीं आपणक सम्मुख रे उपस्थापन करिबु। से पर्यंत आमको विदाय दियंतु। धन्यवाद। जहाँ अंत दिखाई नहीं देता वहीं से शुरू होती है रहस्य की एक नई कहानी। ब्रह्मांड अनंत, रहस्यमय और अब तक अनजाना। तारों से सजे आकाश के उस पार क्या है? ब्लैक होल्स, डार्क मैटर, एलियन सिविलाइजेशंस। हर सवाल के पीछे छुपा है एक चौंकाने वाला रहस्य। देखिए विचित्र ब्रह्मांड, एक नई डॉक्यूमेंट्री सीरीज जो आपको ले जाएगी ज्ञान और कल्पना की सीमाओं से परे। हर रविवार रात 9 बजे पुनः प्रसारण, सोमवार सुबह 9 बजे केवल गोल्डन सार्थक चैनल पर। ब्रह्मांड को देखिए एक नई दृष्टि से, समझिए उसे जो अब तक केवल रहस्य था। ब्रह्मांड एक ज्ञान यात्रा, एक खोज, एक रहस्य। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 8763697005। धन्यवाद।